हाय गाइस, वेलकम टू आवर चैनल हेलो कंटेंट्स। तो गाइस ये आज मैं एक गन लेकर आया हूँ, ग्लोक 21। तो गाइस ये शेल इजेक्टर गन है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद थी। तो गाइस मैंने बोला कि मैं इस गन की अनबॉक्सिंग आपको भी दिखाता हूँ। और ये मैं इसकी कुछ इंस्ट्रक्शन दिखाना चाहता था लेकिन वो दिखी नहीं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये 14+ बच्चों के लिए है, तो उससे कम बच्चों के लिए ना देंगे। इसकी शेल्स दिखा रहा था मैं। और गाइस चैनल को लाइक ज़रूर कर दें। तो अभी ये खोलते हैं हम गन को। तो ये देखिए, ये अंदर गन पड़ी है। मैंने बड़ी मुश्किल से निकाली गाइस, मुझसे तो निकल ही नहीं रही थी। फिर आखिरकार बस क्या करें, हम गन निकल ही गए। ये ग्रीन कलर की गन है, ये लाइट की वजह से ना थोड़ी डार्क लग रही है, इतनी असल में डार्क नहीं है। और ये अब मैं इसकी मैगज़ीन निकाल रहा हूँ और ये आ गई मैगज़ीन गाइस, ये आप देख सकते हैं। मैगज़ीन भी अच्छी है, इसमें 6 राउंड लोड हो सकते हैं, लेकिन पता नहीं मेरी जो मेरे साथ गन के साथ मैगज़ीन आई है उसमें सिर्फ 5 राउंड लोड होते हैं। इस शेल से निकालना भी बहुत मुश्किल है। ये शेल्स बाहर आ गए हैं, इसमें 10 बुलेट आती हैं, 6 शेल्स आते हैं। जो 2 बुलेट्स थी वो मैंने पहले जब टेस्ट करता कि गन अच्छी आई है, मैंने दराज से ऑर्डर किया है, तो उसमें ये 3 बुलेट्स कहीं गुम गई। आई 9 थी, 2 बुलेट्स कहीं गुम गई। एक तो मुझे पता है लेकिन दूसरे का मुझे नहीं पता। तो अभी इनको खोल के मैं निकाल लेता हूँ। और ये आप देख सकते हैं, मैं 5 शेल्स निकालूंगा क्योंकि 5 शेल्स ही आते हैं। तो गाइस अब मैंने शेल्स निकाल लिए हैं। तो ये देखिए, वो जो रेड कलर की है वो इसके अंदर ये एक स्प्रिंग लगी हुई है, उसमें लोड हो जाते हैं। मैं आपको लोड करके दिखाता हूँ। हमने इसको पकड़ना होता है, बस उसके अंदर दबा देना होता है। मुझसे गिर गया। ये देखें गाइस, ये मैंने उसके अंदर दबाया और ये बहुत आराम से लोड हो गया। अब इस तरह ही मैं बकाया में भी लोड कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने लोड कर लिया है। तो अब जो इसकी मैगज़ीन में डालने हैं, ये इस तरह से आपने डालने हैं कि पहले ना आपको नीचे करना है और फिर पीछे की तरफ स्लाइड कर देना है। ये मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखें, पहले नीचे करें और पीछे की तरफ स्लाइड कर दे। देखें इतने आराम से डल गए। तो इसमें अभी मैं और लोड करूँगा, वो एक है, मैं इसमें लोड करता हूँ। फिर ये देखें, ये सारे मैंने लोड कर लिए हैं। अब इसमें 5 मैंने लोड्स किए हैं। तो अब ये गन में जाएंगे मैगज़ीन। ये गन में गई मैगज़ीन। ये देखिए, जब ये गन में जा रही है कि टिक टिक की आवाज़ निकलती है। ये गन में मैगज़ीन चली गई और ये मैं आपको दिखा रहा था। ये देखिए 21C ऑस्ट्रिया 9x19। इसकी क्वालिटी भी गाइस बहुत अच्छी है, आप देख सकते हैं। क्वालिटी भी मुझे अच्छी लगी। प्लास्टिक की पूरी गन बनी हुई है। और ये गाइस देखें, ऐसे देखें गाइस, अभी पहले राउंड में शेल नहीं निकलती, पहले राउंड में सिर्फ बुलेट निकलती है। ये देखें, ये अब आएगी, ये शेल्स आएंगे। अब ये देखें, एक शेल देखें निकला ना, वो देखें वो बड़ा है। अभी और शेल्स आएंगे देखें। तो गाइस ये जब गन एंड हो जाती है, मतलब उसकी एमो ख़त्म हो जाती है, ये ऐसी हो जाती है। देखें अभी वो मैंने बटन दबाया तो ठीक हो गया। देखें फिर से ये मैं करूँगा तो ये फिर से लॉक हो जाएगी। देखें लॉक हो गई। तो गाइस ये देखें, ये इसकी छोटी, फिर से मैं ब्लेड सिखा रहा हूँ। एक साइड पे मैं ब्लेड रख देता हूँ। और गाइस आप बताएं कि आपको हमारी ये गन कैसी लगी। उम्मीद है कि आपको ये गन अच्छी लगी होगी। तो हमारी आज की वीडियो के लिए इतना ही। ओके, अल्लाह हाफिज़।